देखिए मेन रोड का हालात है, देखिए कचरा। देखिए कचरे का आलम। ये देखिए रोड की हालत। रोड की हालत, कचरे का आलम। देखिए मेरे क्षेत्रवासियों किस तरीके की आम जनता को ठगा जा रहा है। देखिए कचरे का आलम। ये देखो, यहाँ पे कचरा जलाया जाता है। देखिए रोड की हालत, ये हवा महल विधानसभा क्षेत्र की हालात है, जो कि जयपुर सिटी के टॉप क्षेत्र में गिना जाता है। उसकी हालात है ये। जहाँ विदेशी पर्यटक भी आते हैं, वो भी इसी रोड का इसी हालात में मज़ा लेते हैं। क्या बात है महेश जोशी जी की। और अभी अपने बेटे को युवा नेता और बना रहे हैं, रोहित जोशी को। खुद के काम तो इतने बहुत ही सराहनीय हैं उनके। ये देखिए, ना जोहड़ की सफाई है इसमें, ना पानी आने का कोई सोर्स है। अगर ठीक तरीके से सोर्सिंग हो तो इसमें पानी आए, और जो नालियों में जो रोडों पे जो पानी बह रहा है ना, वो बिल्कुल सही हो। ये देखिए यहाँ पे ये किस तरीके से पानी भरा पड़ा है। किसी प्रकार का कोई तरीके का काम नहीं हो रहा है। टीम मनीष शामदिया, जयपुर राजस्थान, हवामहल विधानसभा क्षेत्र। जय हिंद, जय भारत।